अच्छा मेरे एक क्वेश्चन का आंसर करो। चलो भाई। ठीक है सर। मान लो तुम्हारे पीछे एक कुत्ता पड़ जाए, तो तुम कैसे बचोगे? सर मैं बहुत तेज भागूंगा। अच्छा। मान लो वो कुत्ता तुमसे तेज भागता हो, आप क्या करोगे? सर मैं पानी में कूद जाऊंगा। अरे मान लो कि वो कुत्ता पानी में भी आ जाए, अब तुम क्या करोगे? तो फिर सर मैं पेड़ पे चढ़ जाऊंगा। अच्छा। मान लो वो पेड़ पे भी चढ़ जाए, अब क्या करोगे? चंगा ना मैं। सर एक बात बताओ, आप पूछो, ये कुत्ता आपका रिश्तेदार है क्या जो इसकी तरफदारी किए जा रहे हो?